پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اس وقت پریس کانفرنس کرنے والے ہیں۔ یہ مناظر ناجر نیوز کے سکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پارٹی پالیسی کا اعلان کیا جائے گا آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو کی جانب سے، اور واضح طور پر پیغام دے دیا جائے گا مفاہمت کے حوالے سے کہ ان کی جانب سے مفاہمت کی جا رہی ہے یا نہیں۔ پارٹی کارکنوں کو تمام چیزوں کا اور تمام معاملات کا انتظار ہے۔ آگے آنے والے دنوں میں سیاسی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کی پالیسی کیا ہوگی، نون لیگ کے ساتھ ہاتھ ملایا جائے گا کہ نہیں، اس پر بھی آج اس پریس کانفرنس میں اعلان کیا جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرسٹ آف آل، خوش آمدید ٹو بلاول ہاؤس لاہور۔ آپ دوستوں کا ہمارے ساتھ آنا بڑا اس کا بڑا شکریہ، آپ آئے، آپ نے تکلیف کی۔ میں سوچتا تھا کہ کافی دن ہوئے آپ سے ملاقات بھی نہیں ہوئی، کوئی بات بھی نہیں ہوئی، تو آج آپ سے مل کے کوئی دو باتیں کر لیں، کچھ آپ کی سن لیں، کچھ اپنی سنا لیں۔ جب سے میں لاہور آیا ہوں تو کچھ گہما گہمی کو کشم کشی پر زیادہ بڑھ گئی ہے، تو میں نے کہا کہ وہ بھی باتیں کلیئر ہو جائیں کہ لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ لاسٹ ٹائم جب ہم نے میاں صاحب کا ساتھ دیا تھا تو ہم نے حکومت کا ساتھ دیا تھا۔ ہم نے حکومت کا ساتھ کبھی نہیں دیا، ہم نے پارلیمنٹ کا ساتھ دیا تھا، ہم نے جمہوریت بچائی تھی۔ اور چونکہ اب جمہوریت کو کوئی خطرہ نہیں ہے، یہ پہلے ہو چکا ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا تو ہم نے دوسرا پرائم منسٹر بنا دیا، حالانکہ میاں صاحب نے وہ اپنے الفاظ واپس لے لیے ہیں اب، مگر اس کے باوجود وقت گزر گیا، پانی گزر گیا، بات تو ہو گئی۔ تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ہم پارلیمنٹ کے ساتھ ہیں، ہم جمہوریت کے ساتھ ہیں، اور ہم جمہوریت کو ایوالو کرنا کرتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں۔ جمہوریت آہستہ آہستہ ایوالو ہوتی ہے، اس کا مطلب نہیں ہے کہ اگر میں نے ایک لاء بنا دیا 100% اس لاء پہ ہر کوئی چلے گا۔ ہاں، ہم جمہوریت کو اسٹرینتھن کرنا چاہتے ہیں، آگے جمہوریت کا سفر کرنا چاہتے ہیں، اس کو دیکھنا چاہتے ہیں، اور جمہوریت کے علاوہ پاکستان کا اور کوئی راہ نہیں پاکستان سوائے اس کے کہ جمہوریت کے دائرے میں ہم رہیں۔ تو ہمیں یہی آپ سے کہنا ہے، باقی آپ کے سوال سنیں گے۔ اب بلاول صاحب آپ سے بات کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ سب کا بہت شکریہ۔ ہم نے پریس کانفرنس بنایا ہے، ریٹرن کرنا چاہتا ہوں پاکستان کی اس بارے کا جو موقف ہے، ہم جمہوریت کے ساتھ ہیں، آج جمہوریت کے ساتھ ہیں، کل بھی جمہوریت کے ساتھ ہوں گے، مگر ہم حکومت کے ساتھ نہیں رہیں گے۔ اگر شریف خاندان کوئی ریلیف ایکسپیکٹ کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے، وہ ان کو نہیں مل سکتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اپنی نظریاتی سیاست کر رہی ہے اور کرتے رہیں گے۔ 19 پہ میرا جلسہ ہے ہزارہ ڈویژن مسحدہ میں، اور ابھی میں شنگور کا جلسہ سے واپس آیا ہوں۔ تو ہم اپنا سیاست کر رہے ہیں، دیکھیں سوال یہ ہے کہ سیاست میں کوئی آخری بات تو ہوتی نہیں ہے، اور سیاسی پولیٹیکل فورسز کبھی ختم تو ہو نہیں سکتی۔ یہ کہا جائے کہ کوئی پولیٹیکل فورس ٹوٹلی ختم ہو جائے گی، وہ تو ہوتا نہیں، مگر ضرور ان کا طرز اور تران جو ہے وہ سیاسی نہیں تھا۔ ان نے اپنی 4 سال کی حکومت میں کوئی
डेमोक्रेटिक नॉर्म्स नहीं अपनाए, इनने पॉलिटिकल फोर्सेस को नहीं अपने साथ लेके चले। मेरे दौर में एक पॉलिटिकल प्रेसिडेंट नहीं था, इनके दौर में कई पॉलिटिकल प्रेसिडेंट्स रहे हैं और चल रहा है सिलसिला। उसके अलावा मेरा जब भी बात हुई है, मैंने आपको पहले भी कहा, तो सियासी बात हुई है, कोई पर्सनल मैंने इनसे कभी एडवांटेज नहीं लिया और ना इंशाल्लाह कभी लिया है ना लेने का इरादा है। देखे ना, रेफरेंसेस का तो जजों के पास ही अपने आप को कैसे डिफेंड करते हैं या नहीं करते हैं और उन रेफरेंसेस में क्या है। अभी तो रेफरेंस आए हैं, अभी हमने उनको एग्जामिन नहीं किया है, हमें हम कॉपीज मंगवाएंगे, कॉपीज देखेंगे, उसके बाद कोई आप उस पर जवाब दे सकेंगे। और हम वकीलों का जवाब देंगे आपको, जो वकील हमें बताएंगे, जजों का माइंड तो नहीं बता सकते। तो मैं ये आकाश साहब जो है वो कह रहे थे कि जरदारी साहब के साथ बड़े दिले से मुलाजम है, मियां साहब हुक्म करेंगे जरदारी साहब के साथ उनकी गलत घर में खुद करवा देता हूँ और लाइन अप कर देता हूँ। क्या जाती तालुका तो भी सियासत में हावी हो सकते? तालुका थे किसी जमाने में, मैं मानता हूँ, जब मैं अमेरिका में था और ये भी जलावतन थे अमेरिका में थे, तो तब ताल्लुकात ज़रूर थे, उसके बाद हमने कभी मुड़ के नहीं देखा। तो ताल्लुकात वो होते हैं जिसमें इन्वेस्टमेंट होती रहे, आदमी मिलता रहे, उठता रहे, बैठता रहे। ताल्लुकात आप अपने भाई से ना मिले चार साल, फिर उसके बाद उसको फ़ोन करें तो वो भी फ़ोन नहीं उठाएगा। बाबर साहब एक एक सवाल ले दर्शन। अब मैं आपको किस तरह यकीन दिलाऊंगा कि मेरी जमहूरियत के साथ दोस्ती थी? मियां साहब के साथ तो कभी मैं ना पाए खाता हूँ ना मैं इमरान खान साहब फिलहाल फुल टॉस पे खेल रहे हैं, जब वो लो बॉल पे आएंगे तो फिर देखते हैं। आप रिपीट कर रहे क्वेश्चन, आप क्लियर बात नहीं आई आपने। NA 120 एक शुरुआत है और वहाँ
पहले कभी लास्ट टाइम जब इलेक्शन हुए थे तो मैं प्रेसिडेंट था और कोई किसी ने लाहौर में पंजाब में इलेक्शन का ख्याल नहीं किया। अब इंशाल्लाह हम यहाँ बैठे हैं तो कुछ फ़र्क पड़ेगा, हमारे मीर साहब को और हमारे वर्करों को हौसला होगा, इसलिए कि मैं मियाँ साहब को और मियाँ साहब के ख़ानदान को सियासत में नहीं देख रहा फ्यूचर। अब मुझे नहीं पता कि मैं किस तरह इस तासर को कह सकता हूँ कि इसको ख़त्म किया जाए। बिलावल साहब खुद का आपके आपका बेटा कितना बड़ा है, बेटी भी कितनी बड़ी है, वो कितना सुनती है तो ये तो माशाल्लाह जवान है। पार्टी का चेयरमैन मोहम्मद अली सवाल दीजिए, आपने वासी से नीचे खुदावर के को माफी मांगे, अगर देखा जाए शबासी की उम्मत में भी शब्द मारा गया था दौर और रात और आपसी और आपके दौर में क्या आप माफी मांगे शबासी जब हम गवर्नमेंट में लाए थे सर। Again, past is the past, and it was necessary for law and order situation. Law and order situation, the governor asked for it, and I did so. देखिए ना, आपके सवाल में उनका जवाब है, आपके सवाल में ही उनका जवाब है कि ना उनकी मेरी कभी मुलाकात हुई है, ना होनी है, ना हो सकती है। माइक माइक ले ले सर, माइक ले ले, माइक ले ले सर, ले आके हमारा पास हो देते हैं माइक के। उनकी वालदा जो है उसने शासित शुरू की थी 22 साल की उम्र में, अब ये ना शासित लोग हैं इनको मैं क्या समझाऊं। सर मेरे चेयरमैन ने कहा है कि दोनों एक ही किस्से एक ही सिक्के के दो रुख हैं, तो मेरे चेयरमैन ने कह दिया, मैंने कह दिया। एक बार सर हम हर फैसला जो है पार्टी के साथ और पार्टी के मशवरों पे करते हैं। इस वक्त पार्टी की ये सोच नहीं है कि हम किसी भी पॉलिटिकल फोर्स के साथ मिलके कोई चले। हमारा मकसद है कि हम अपनी पोजीशन बनाएं, अपनी स्पेस बनाएं और पॉलिटिक्स अपनी नज़रियाती पीपल्स पार्टी की सियासत करें, वोटरिज्म की सियासत करें और फिर जब नेक्स्ट टर्म आएगी तो फिर देखें। माइक ले लीजिए।
शरीफ ही अपोजिशन बन रहा है, भी वही बन रहा है पार्लियामेंट में, ये नया मजाक है कि अपोजिशन भी उनकी है और अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत भी उनकी है। प्राइम मिनिस्टर उनको सी ऑफ करता है और सीएम उनको रिसीव करता है और 20,000 पुलिस वाले जो उनकी सिक्योरिटी पे प्रेजेंट है, मौजूद हैं, और सारी गाड़ियां जो हैं वो सरकारी गाड़ियां हैं, बम प्रूफ गाड़ियां हैं, वो सब BMWs हैं। जिस गाड़ी के पीछे वो बच्चा है वो भी BMW है और नज़र आ रहा है कि उस बच्चा उसके नीचे आया है। अब ये कह रहे हैं कि कोई फैसलाबाद की गाड़ी थी एक्सेट्रा, वो FIR को जितना फिरा दें और वो बच्चा शहीद तो वहीं हुआ। बेटर जहाँ तक कारकुनों का सवाल है, वो लड़ते झगड़ते हैं, कभी जाते हैं कभी आते हैं, उनको तो हमेशा हम वेलकम ही करते हैं। इंट्रोड्यूस, मैंने शुरू तो किया है, शायद चैनल ने दिखाया नहीं, शुरू तो किया है, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा शुरुआत हुआ है और हम अपने दोनों खेलों को पंजाब में और यहाँ पंजाब में मेरा सियासी एक्टिविटीज का प्रेजेंट कर रहा है। जैसे मैंने जिक्र किया 19th में मेरा शहरा में खेलों को पंजाब में जो पंसरा जलसा है और फिर 26th में अतर को जलसा करूँगा, तो मेरा पंजाब में जनाब, ये बात तो हम चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में भी कर रहे थे, ये बात आज 4 साल से हम कर रहे हैं, हम अपने दौर में भी कर रहे थे, और ये बात अभी 2 महीने पहले जब इलेक्शन रिफॉर्म्स की बातें हो रही थी उसमें भी कर रहे थे, मगर अफसोस कि इनको ये बात समझ नहीं आई। तो
इसको एग्जामिन किया जा सकता है अगर कभी पार्लियामेंट में ये बात लाई गई या ये शिथ लाई गई। बहुत देर हो चुकी है किसी से एग्रीमेंट करने का, अभी तो इलेक्शन का टाइम है, हर किसी ने अपने वोट मांगने हैं, अपने अपने कैंडिडेट खड़े करने हैं, अब क्या किसी से बात करनी है। हाँ कलम कदम जमातें ज़रूर आ रही हैं, मगर हमें सोचना चाहिए, सिक्योरिटी फोर्सेस को सोचना चाहिए, इसलिए कि आज की इंटरनेशनल दुनिया में और विद मॉडर्न टेक्नोलॉजी कोई बात छुपती नहीं है और उसका हम पे इंटरनेशनल इफेक्ट आएगा और आता है। उसका अलावा भी नेशनल एक्शन प्लान में बड़ा क्लियर है कि कोई कदर तंजीम अपना नाम बदल के नहीं आ सकता है। दिस इज अ वायलेशन, अ क्लियर वायलेशन ऑफ द नेशनल एक्शन प्लान और पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी इस ट्रेंड का बिल्कुल मुखालिफ है। आप सब क्या कहेंगे अगर बाहर में पर्यटक आ रहे हैं कि आई उन्होंने बाहर से निकाला क्या क्यों किया है, लेकिन जो कितने मासूम है समझ नहीं आ रहा। मेरे ख्याल में इसमें सब कुछ समझ आता है, वहाँ अगर आप अभी अपना एक्सक्यूजेस बना रहे हैं, अपना मासूम बनकर पेश हो रहा है, लेकिन कौन को पता है, कौन को पता है कि मियां वहाँ का नवाज शरीफ मासूम नहीं है, मुजरिम है, सुप्रीम कोर्ट ने इसको नाहेल करके निकाला है, तो ये साफ है सबके सामने। Thank you everybody, thank you for coming, very kind of you, look after yourself, God bless you. Thank you. सवाल अगर खड़ा है तो मैं के साथ खड़ा हूँ। ये आखिरी सवाल था। चलें आखिरी सवाल लेते हैं। बिलावल साहब से। आप यहाँ गए कौन का बैठ जाते हैं? लाहौर की तांग के लिए मैं कब गए? क्योंकि यूँ आप बहुत इंतजार करें। मुल्क का हर इंशाल्लाह ताला मुल्क के कोने कोने में पहुंचूंगा, हर गली में पहुंचूंगा, हर जगह जाकर कैंपेन करूंगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए, शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद मोहतरमा बहन से भुट्टो नज़रिया के लिए, जमहूरियत के लिए, एक पीसफुल प्रॉस्पेरस और प्रोग्रेसिव पाकिस्तान के लिए। शुक्रिया। बिलावल भुट्टो सर शरीक चेयरमैन आसरदारी बिलावल हाउस लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उनका यह कहना था कि हुकूमत का साथ नहीं देंगे। वाशगाफ ऐलान कर दिया गया बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से कि हुकूमत का साथ नहीं दिया जाएगा। वो कहते हैं कि शरीफ ख़ानदान अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से रिलीफ चाहते हैं तो उन्हें यह रिलीफ नहीं मिल सकता। हम आज भी जमहूरियत के साथ हैं, कल भी जमहूरियत के साथ रहेंगे।